भारताच्या न्यायव्यवस्थेमध्ये तारीख ते तारीख सध्या चालू आहे चौदा जुलैला सुनावणी होणार होती ती चौदा यातून पक्षांतर करणाऱ्या अनेक क्रॉस वोटिंग करणाऱ्या आमदारांना ज्या प्रकारे क्रॉस वोटिंग झालं त्याला जबाबदार आपली न्याय व्यवस्था आणि पक्षांतर बंदी कायद्यातील त्रुटी आहेत आणि न्यायालयामध्ये याच्यावर वारंवार अडीच वर्ष आम्ही तारखांवर तारखा घेतो आहोत ते कारवाई मात्र करत नाहीत त्यामुळं यांची भीती चेपलेली आहे आणि काही जण एका पक्षाच्या तिकिटावर निवडून यायचं आणि दुसऱ्या पक्षात जायचं आणि सरकारमध्ये सामील व्हायचं असे देखील वागत आहेत असे गंभीर आरोप संजय राऊत यांनी केले आहेत जिम्मेदार हमारी हमारी न्याय व्यवस्था एक पार्टी के उमेदवार बनते है, चुनकर हैं और दूसरे पार्टी हैं क्योंकि गुप्त मतदान है।, है सिक्रेट सीक्रेट टेंगे हम लगभग अढ़ाई साल से सर्वोच्च न्यायालय के सामने हमारा माथा फोड़ रहे हैं हमारे चालीस एम एल और शरद पवार साहब के राष्ट्रवादी कांग्रेस के चालीस एम जिसने पार्टी बदल दी है उसके खिलाफ एक पिटिशन चल रही है और जस्टिस चंद्रचूड ने कहा है कि गैरकानूनी है ये सीधा सीधा पक्षांतर विरोध जो, जो कानून है दल बदल कानून के खिलाफ है ये तो कहा है सब कुछ गए कानून है फिर भी एक गैर संविधानिक सरकार महाराष्ट्र में अगर कोई चला रहा है तो मैं मानता हूं संविधान की हत्या है सिर्फ इमरजेंसी का एक दिन संविधान की हत्या नहीं है और ये संविधान की हत्या देश के गृहमंत्री देश के प्रधानमंत्री न्यायालय के माध्यम से कर रहे हम अढ़ाई साल से सर्वोच्च न्यायालय के सामने ये मुद्दा लेकर खड़े हैं कि महाराष्ट्र में एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट सरकार केंद्र की मदद से चल रही है वो खुलेआम विधायक हो सांसद की खरीदी बिक्री परचेस डीलिंग कर रही है और हमें सिर्फ तारीख पे तारीख मिल रही है तारीख पे तारीख चौदह जुलाई को आर्गूमेंट होने वाला था या अंतिम अब चौदह अगस्त दे दिया हर तारीख जो हमको मिलती है इस मामले में वो हर तारीख संविधान की हत्या मानता हूं और उसके लिए हमारी न्याय व्यवस्था सुप्रीम न्याय व्यवस्था देश के गृह मंत्री और इस देश के प्रधानमंत्री जिम्मेदार जिस तरह से क्रॉस शूटिंग हुआ है और जिस तरह से ज्यादा होट्स इस अनकॉन्स्टिट्यूशनल असंवैधानिक सरकार को मिले हैं तो सभी ने अपने सिने पर हाथ रखकर कर कहना चाहिए कि मैंने किसको वोट दिया और नहीं दिया है फिर हमारे महाविकास आगाड़ी के जो साथी हैं, चाहे समाजवादी पार्टी हो चाहे और भी है लोग हा? ना कांग्रेस के कांग्रेस के साथ जो बेईमानी हुई है उनके लोगों ने की है उसके लिए कौन जिम्मेदार है कानून संविधान की हत्या करने वाले जो दिल्ली में बैठे तो मुख्यमंत्री पद पर बैठे उनका इस्तीफा होना चाहिए हम 40 हमारे जो एम और एन के 40 एम के खिलाफ जो हमारी पिटिशन है वो इसलिए है उनको डिस्कालीफाई करिए जब ये न्यायालय करेगा तभी इस प्रकार से जो गैर संवैधानिक काम करते हैं विधायक उनको कहीं ना कहीं रोक लगेगी लेकिन उसके लिए एनकरेजमेंट देने का काम हमारी न्याय व्यवस्था हमारा गृह मंत्रालय और हमारा पीएमओ पी ऑफिस कर रहा है संविधानिक हत्या दिवस नोटबंदी भ्रष्टाचार कमी हो बोबर ना पेश भ्रष्टाचार कमी होने आज ट्रक ट्रक भर आणि टेम्पो टेम्पो भरून नोटा या आमदार फोडण्यासाठी आणि क्रॉस साठी देण्यात आले त्याच्यामुळे नरेंद्र मोदी यांनी जे काय सांगितलं नोटबंदीमुळे भ्रष्टाचार काळा बाजार काळा पैसा कमी होईल नाही त्यांचेच लोक त्यांनीच निर्माण केलेली भ्रष्ट सरकार टेम्पो भरून भरून आमदारांना खासदारांना पैसे पाठवतात हा पैसा आला कुठून हे नरेंद्र मोदीजींनी सांगावं ज्या हसन मुश्रीफ यांच्यावर ईडीने धाडी घातल्या भ्रष्टाचारी म्हणून या नागड्या पोपटलाला जाऊन ना कोल्हापूरला तमाशा गेल्या त्या हसन मुश्रीफ यांच्या एका कार्यक्रमासाठी का देशाचे गृहमंत्री अमित शाह येत आहेत हे किती ढोंगी आणि बकवास लोक आहेत ते तुम्ही पहा अर्बन नक्सल कानून जा अर्बन नक्सल कानून जो आहे व आपण को तकलीफ देने के लिए